हेलो दोस्त। चलिए आज हम लोग नए वीडियो साथ आए हैं। आज हम लोग आप देखते होंगे ही, आज हम टोरस कॉफ सिरप लाए हैं। आपको लिखा हुआ अलविदा खांसी, ये टर्की कंपनी बनाई गई है। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक ले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर ले, प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कर दे। उसमें बेल आइकन है जो उसको क्लिक कर दे ताकि मेरा वीडियो आपके पास आसानी से अपडेट मिलते रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप ये टोरेस कॉफ सिरप है, टर्की कंपनी बनाई गई है, ठीक है। चलिए इसके पहले प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। प्राइस कहाँ दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए 99 रुपीज़ का है। दवा खरीदने से पहले आप मैन्युफैक्चर डेट और एक्सपायरी डेट को जरूर देख कर और प्राइस देख कर ले। चलिए इसका यूज के बारे में बात करते हैं। कोई भी दवा लेने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से सलाह ले लें, क्योंकि ये वीडियो बनाई गई है केवल आपको जानकारी के लिए, नहीं आप डोज यूज के लिए। या बड़ों लोग 10 बरस से ऊपर इसको ले सकते हैं। 10 ml 3 टाइम, 10 ml 10 ml 10 ml 3 टाइम। तो छोटे 5 बरस से ऊपर 5 से 10 5 ml 3 टाइम ले सकते हैं। मगर आप एक बार नज़दीकी डॉक्टर से अपना सलाह ले लें कैसे ले। चलिए इसके बारे कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं। देखिए, डाइफिनामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, टर्पीन, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट, इतना कंपोजिशन बना हुआ है। ये बेस्ट कफ सिरप है, कैसा भी कफ हो उसमें काम करेगा ही। देखिए, ड्राई कफ, स्मोकर कफ, वीपिंग कफ, क्रोनिक कफ, पोस्ट सर्जिकल कफ, पहले से कफ बहुत दिन से है उसमें बहुत काम करेगा, बेटर काम करेगा ही। कफ खांसी आ रहा है, हल्का एलर्जी जैसा है सर्दी वाला में, उसमें भी काम करेगा। अब कुछ दिन से आपको खांसी, ज़्यादा दिन से अधिक मात्रा से अधिक खांसी, उसमें बेस्ट काम करेगा ये। आपको जल्दी 2 या 3 दिन में आपको राहत देगा। दवा लेने के बाद आप गर्म पानी से दवा लें, गर्म पानी से दवा ले। इसका ओवरडोज न ले, दवा ले 3 टाइम इसका यूज करें। दवा खाने के बाद आधा घंटा तक पानी ठंडा न पिए। आप पानी पीना है तो दवा लेने से पहले पी ले पानी। इसका अभी तक साइड इफेक्ट नहीं पाया गया। ओवरडोज लेने से इसका साइड इफेक्ट पाया गया, हल्का नींद, सुस्ती शरीर में आ सकता है। और दवा खाने के बाद ठंडा ठंडा चीज न खाएं। और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं पाएगा, सब ठीक है। आप टर्की कंपनी के देख ही गए हैं। चलिए।